छोटी सी शुरुआत की स्कूल या बच्चों को तालीम देना आज उनके इतना बड़ा एक शिक्षण सम्राट की तरह उन्होंने थर्टीन स्कूल इस्टेब्लिश किए और बहुत सारे मैं उनके स्कूल में गया हूँ तो जितने गौर गरीब के बच्चे हैं कंपनी में काम करते हैं माँ बाप बारह बारह घंटे काम करते उनके बच्चे इनके स्कूल में पढ़ते और उसको कोई फीस नहीं है सर की तरफ से बहुत कम से कम आज भी लोगों को देख रहा हूँ इनका एक रुपया हुआ तो लोग सौ रुपये लेते होंगे अंदाज़ा आइडियल तो ऐसे महान व्यक्तिमत्व नबी भाई पटेल हमारे बीजेपी में उनका बहुत बहुत स्वागत है हम एक्चुअली ये शख्सियत किसी तारीख़ की मोहताज नहीं है लेकिन इनके जो गुण है इनके पास जो गरीबों के लिए जो दिन दुबले उनके करने की जो उनकी जो क्षमता है वो बहुत बढ़िया है आने वाले समय में हम लोग पटेल साहब को विधानसभा या विधान परिषद में देखना चाहते हैं और ये सब होना चाहिए मोदी जी के टाइम में कहीं कुछ हो सकता है जो अच्छे आदमी है उनका नंबर लग जाता है क्योंकि बहुत सारे लोगों को देखा है आप लोगों ने कि उनको पता ही नहीं था लेकिन कहीं जगह मोदी जी के वजह से चले गए ऐसे हम लोग चाहते हैं एक अच्छे ईमानदार और खुदखर शख्सियत हमारे विधानसभा या विधान परिषद में जाने चाहिए धन्यवाद आदाब जय हिंद आने वाले समय में आप सभी को ईद मुबारक हो थैंक यू वेरी मच जय हिंद हमारे प्रदेश महाराष्ट्र प्रदेश के बीजेपी के कार्यकारिणी सदस्य तथा औरंगाबाद जिले के अल्पसंख्यक मोर्चा के अध्यक्ष नवी पटेल साहब इनका आज जन्मदिन है साहब ने बहुत ही गरीब बच्चों और वह एम में रहने वाले क्षेत्रकरी हो या अपने कामगार के बच्चे इनको स्कूल में आ, अच्छी तरह से शिक्षा दिया है तथा उनको फीस का प्रॉब्लम होगा तो उनका ही उन्होंने सॉल्व किया है और साहब के हैं कि की आने वाले समय में विधानसभा या विरा विधान परिषद में दिखे यही को शुभकामना देते हैं और सापको जन्मदिन के बहुत बहुत शुभेच्छा आमचे मार्गदर्शक तशा आमचे साहेब नवी पटेल साहेब यांच्याकडे मी दहा वर्षापासून आहे आणि यांच्या मार्ग मार्गदर्शनाखाली त्यांच्या शाळेत मी दहा वर्षापासून काम करत तसे का आहे तसेच त्यांचं सोबत असताना मला अनेक अनुभव आलेले आहेत त्यामध्ये साहेबांनी इतरांसाठी केलेले काम तथा समाजासाठी केलेले काम आणि जनतेसाठी केलेले काम ते मी माझ्या डोळ्याने बघत आलेलो आहोत तसेच साहेब आमच्या शाळेमध्ये विद्यार्थ्यांसाठी तसेच शिक्षकांसाठी अनेक उपक्रम राबवत असतात आणि जे गरीब विद्यार्थी आहे त्यांच्या फीमध्ये सुद्धा सवलत देत असतात आणि जे साहेबाकडे मी बघत असतो जे गरीब लोक किंवा इतर मदतसाठी जे लोक येतात साहेब नेहमी त्यांच्या मदतीसाठी उभे असतात आणि त्यांचे काम नेहमी करून देत असतात महाराष्ट्र राज्याचे बी जे पीचे कार्यकारिणी सदस्य तथा औरंगाबाद पूर्व छत्रपती संभाजीनगर जिल्ह्याचे अल्पसंख्याक मोर्चाचे अध्यक्ष नवी पटेल यांचा वाढदिवस आहे तरी साहेबांना या ठिकाणी शुभेच्छा देण्यासाठी आमचे भारताचे माजी सैनिक आघाडीचे सहसचिव तथा महाराष्ट्र राज्याचे अध्यक्ष अशोक हंगेसाहेब हे भी या ठिकाणी आमच्या संपूर्ण माजी सैनिक टीम आहे त्या टीमकडून आम्ही साहेबांना शुभेच्छा देण्यासाठी आलेलो आहो साहेबांना आमच्या माजी सैनिकाचे काही प्रश्न असो साहेबांसमोर त्यांचे विद्यार्थ्याचे प्रश्न असो साहेबांच्या स्कूलमध्ये काही विद्यार्थ्यांना ते फीमध्ये पण सवलत देतात तर ते त्यांना कळालं की माझी सैनिकाचा पाल्य आहे तर ते त्या विद्यार्थ्यांना फीमध्ये पण सवलत देतात आणि साहेबांच्या आम्ही पण आमच्या माजी सैनिक परिवाराकडून त्यांना वाढदिवसाच्या खूप खूप शुभेच्छा देतो त्यांना ईश्वरचरणी प्रार्थना करतो की त्यांचा दीर्घ आयुष्य लाभो व त्यांना लवकरात लवकर विधान परिषदेमध्ये आम्हाला बघण्याची संधी प्राप्त हो जय हिंद जय भारत असलामकुम हम नबी पटेल भारतीय जनता पार्टी प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य तथा भारतीय जनता पार्टी जिल्हा अध्यक्ष अल्पसंख्याक मोर्चा औरंगाबाद आज हमारा जन्मदिन है आज सवेरे से छः बजे से हमारे चाहने वाले के फ़ोन मैसेज आ रहे हैं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष हमारी मुलाक़ात लेके हमको शुभेच्छा मुबारकबाद दे रहे हैं तमाम लोगों का हम शुक्रिया अदा करते हैं हमारे देश के आदरणीय सम्माननीय केंद्रीय मंत्री डॉक्टर भागवत जी कराड़ साहब हमारे प्रदेश के कैबिनेट मंत्री माननीय श्री अतुल जी सावे साहब हमारे महाराष्ट्र के विधानसभा के माजी अध्यक्ष हरिभो नाना बागड़े साहब हमारे दूसरे केंद्रीय सम्माननीय केंद्रीय मंत्री राव साहेब पाटिल दानवे साहब और हमारे आमदार प्रशांत जी बम साहब हमारे महाराष्ट्र भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष बावन कुड़े साहब प्रदेश के महामंत्री संजू बो केनेकर साहब हमारा जिले के अध्यक्ष संजय जी खम्बैते साहब और हमारे अल्पसंख्यक मोर्चा माजी जी अध्यक्ष और अभी प्रदेश के उप अध्यक्ष हजी एजाज देशमुख साहब और हमारे भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष इदरीस मुल्तानी साहब और तमाम सभी कार्यकर्ता ने हमें मिल के फ़ोन पे जो मुबारकबाद दी है हम सभी का शुक्रिया अदा करते हैं हमारे गांव के लोगों ने भी छोटे बच्चे से तो बड़े सभी ने छोटे बड़े ने हमको मिल के फ़ोन पे मुबारकबाद दी है हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हमारे शहर औरंगाबाद और शहर वैजापुर के भी तमाम लोगों ने हमें मुबारकबाद दी है हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं हमारे छत्रपति संभाजीनगर औरंगाबाद के सभी लोगों का हम शुक्रिया अदा करते धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र